बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, आज मैं आपके लिए एक मालूमाती वीडियो लेकर हाजिर हुआ हूँ। उम्मीद है आपको पसंद आएगी। 1897 1897 में जब इस सांदलबार का खिता अंग्रेज़ों ने आबाद किया, तो यहाँ पर मुख्तलिफ मज़हब के लोग जो आके इन देहात में उनको आबाद किया। ये रेलवे लाइन के साथ साथ जितने देहात थे इर्द गिर्द दोनों साइडों पे, ये सिख मज़हब के लोग थे जिनको ये ज़मीनें अलाट हुई और यहाँ पर उनको आबाद किया। तो जब ये इन लोगों को आबाद किया, तो उनकी आमदोरफ्त के लिए, रसूल रसाइल के लिए वो खास जरिया नहीं था। तो जहाँ जहाँ पर ये आबादी हुई, लोगों को आबाद किया, उसके साथ साथ ही अंग्रेज़ों ने सफ़र के लिए रेलवे की सहूलियत मुहैया की, ताकि लोगों को आने जाने के लिए, अपने आबाई इलाके में आने के लिए, अपनी फसलात को आगे पीछे ले जाने के लिए और ख़ुद सफ़र करने के लिए रेलवे का जरिया वहाँ पहुँचाया। तो मुख्तलिफ जगहों पर बड़े रेलवे स्टेशन, जो बड़े शहर थे उनको रेलवे स्टेशन बड़े दिए गए, उनको दर्जा अव्वल के स्टेशन कहा गया। और उसके साथ मुख्तलिफ जगहों पर छोटे रेलवे स्टेशन बनाए गए जिनको दर्जा दोम के रेलवे स्टेशन कहा गया। और बाद जगहों पर फिर लोगों की सहूलत के लिए दर्जा सोम के स्टेशन भी बनाए गए। तो जो बड़े शहर थे, बड़े रेलवे स्टेशन दर्जा अव्वल के, उन पर तकरीबन तमाम किस्म की जो ट्रेनें थी वो रुकती थी। और दर्जा दोम के जो स्टेशन थे उन पर कम ट्रेनें रुकती थी और पैसेंजर ट्रेनें जो लोकल चलती थी वो ज्यादा रुकती थी। और इसी तरह दर्जा सोम के जो छोटे स्टेशन थे उन पर तकरीबन सभी वो छोटे जो रूट की ट्रेनें होती थी वो रुकती थी और लोगों को सफरी सहूलतें हम पहुंचाती थी। तो ये सिलसिला चलता रहा, उन बरसीर की तकसीम तक, क्या पाकिस्तान तक ये सिलसिला चलता रहा। और ये इस इलाके में जो सिख आबादी थी वो अपनी फसलात को ले जाने के लिए, साथ ही अंग्रेज ने ये इधर वो माल ट्रेन का सिस्टम भी शुरू किया, उनके शेड भी बनाए और सफरी सहूलतों के लिए दूसरे रेलवे स्टेशन के जो मेन रेलवे स्टेशन वो बनाए। तो 1897 में मैं बता रहा था कि जब जैसे ही ये इलाका आबाद हुआ, तो 1904 में 1904 में ये जानी वाला रेलवे स्टेशन बनाया गया, ताकि इर्द गिर्द के बीसीओ जो देहात थे वो उसके साथ मुंसलिक किए और ताकि वो लोगों को सफरी सहूलतें वहां पहुंचाई जाएं। तो 1947 तक ये सिलसिला चलता रहा। जब क्या पाकिस्तान का वक्त आया, तो बड़े सगीर की तकसीम यानी तकसीम के वक्त, तो ये इलाका पाकिस्तान के हिस्से में आया। तो यहाँ के जो बीसीओ इर्द गिर्द के देहात थे वो सिख मजहब के लोग यहाँ पर रहायश पजीर थे, उन्हें अपने घर बार छोड़कर वापस इंडिया जाना पड़ा, मशरकी पंजाब में जाना पड़ा, ताकि वो वहां जाकर आबादकारी अपनी कर सकें। तो इस रेलवे स्टेशन से बहुत से सैकड़ों हजारों की तादाद में जो सिख मजहब के लोग थे यहाँ से ट्रेन के जरिए मशरकी पंजाब को गए। और फिर चश्मे फलक ने वो वक्त भी देखा जब वहां से हजारों लाखों की तादाद में लुटे फुटे मुसलमानों के काफले ट्रेनों के जरिए मगरबी पंजाब की तरफ आए। तो मुख्तलिफ स्टेशनों पे लोग इस ट्रेनों से उतरते रहे और इर्द गिर्द के देहात में जाके बसते रहे। तो ये जहाँ जानी वाला रेलवे स्टेशन था, जहाँ ट्रेनें रुकी, तो यहाँ पे उतर गए और जो करीबी देहात थे उन देहात में जाकर, जो खाली पड़े थे, सिख अपना घर बार छोड़ के गए, तो उन देहात और उन गाँव में जाकर उन्होंने अपना बसेरा किया। इन इलाकों में उनको जमीनें अलाट हुई। तो ये जो जानी वाला रेलवे स्टेशन है, ये यहाँ पर एक हब स्टेशन था। इर्द गिर्द के मेरे ख्याल में 40-50 जो देहात थे वो उनके लिए ये सफर का वाहद जरिया था। और इसके साथ दूसरे स्टेशन भी थे, लेकिन ये मेन स्टेशन था। तो जब तक सड़क नहीं अभी तक बनी थी, ये टोबा गोजरा रोड थी, ये अभी तक नहीं बनी थी, तो यही जो रेलवे निज़ाम था, रेलवे ट्रेन थी, लोगों के सफर के लिए सफर का मेन जरिया थी। तो इर्द गिर्द के जितने भी देहात के लोग थे वो इसी रेलवे स्टेशन जानीवाला से आते थे, अपने जहां उन्हें जाना था मंजिल मकसूद को पहुंचते थे और वापसी पर इसी स्टेशन पे उतरते थे। इस स्टेशन पे रौनकें होती थी, लोगों का आना जाना 24 घंटे लगा रहता था। कोई ट्रेन से उतर रहा है, कोई चढ़ रहा है, रौनकें होती थी, सारा कुछ होता था, टिकटें बिकती थी, मुसाफिर खाना था, लोग इंतजार करते थे। लेकिन फिर आहिस्ता आहिस्ता वक्त ने पलटा खाया, तो वो टाइम भी आ गया जब वो 86 में 84 में ये गोजरा टोबा रोड बनी। तो बस की सिर्फ सहूलियात मुयसर आई, लोगों को सड़क के जरिए सफर की सहूलियत मुयसर आई। तो लेकिन सबसे ज्यादा जो तब्दीली आई, जो मंठार बस सर्विस है, जो सादकाबाद से फैसलाबाद को चलती है, तो जब वो चली तो लोगों को एक बहुत बेहतर जरिया मुयसर आया और वो हर आधे घंटे बाद एक बस जो थी अवेलेबल होती थी सफर के लिए। तो इस रेलवे स्टेशन की रौनकें आस्ता आस्ता मांद पड़नी शुरू हो गई।
फिर आस्ता आस्ता एक टाइम ऐसा आया कि यहाँ से जो सफ़र की लोगों के सफ़र की सहूलियात थी वो 2007 में बिल्कुल बंद कर दी गई। 2007 के बाद से ये स्टेशन को सिर्फ और सिर्फ क्रॉसिंग के लिए तो रखा गया, बाकी इसका अमला भी फारग कर दिया गया। अब शायद 2 या 3 जो मुलाजमीन है, स्टेशन मास्टर, असिस्टेंट स्टेशन मास्टर, जो कुछ भी जो इनके डेजिग्नेशन है, वो यहाँ पे होते हैं। वो सिर्फ ट्रेन को थ्रू करते हैं। अगर कोई ट्रेनें 2 आ चुकी हैं, एक टोबा से आ रही है, एक गोजरा से आ रही है, तो यहाँ पे एक ट्रेन को क्रॉस करवाया जाता है। और जो मालगाड़ी का सिस्टम था वो उससे कबल बंद हो चुका था। अब ये रेलवे स्टेशन अब काफी हद तक वीरान है और यहाँ पे रौनक भी नहीं है। लेकिन जो अफसोस का मकाम है वो ये है कि यहाँ पर पूरे अमले के लिए, सारे अमले के लिए कोई 10-15 क्वार्टर बने हुए हैं। वो क्वार्टर अब खाली हैं, वो क्वार्टर अब गिर रहे हैं, वो क्वार्टर तबाह हो रहे हैं। वो एक हमारा विरसा है, हमारा असासा है। मेरी रेलवे हुकाम से अपील है कि उन क्वार्टर को दोबारा दुरुस्त करके उनको आने वाली नस्लों के लिए महफूज कर लिया जाए। ये देखिए अब ये रेलवे स्टेशन उसका प्लेटफार्म कैसे वीरान पड़ा है। कभी यहाँ पर बिल्लू एक्सप्रेस और डाची एक्सप्रेस नाम की ट्रेनें रुकती थीं और फैसलाबाद जाने वाले मुसाफिर उस पर सफ़र करना पसंद करते थे। ख़ास तौर पर जो बिल्लू एक्सप्रेस है ये सुबह 5 बजे कई दहाइयों तक चलता रहा। लोग बिल्लू एक्सप्रेस पर सफ़र करना पसंद करते थे क्योंकि तब उस वक़्त टोबा टेक्सिंग ज़िला नहीं बना था, फैसलाबाद ज़िला था। तो लोग अपने दफ्तरी उमूर निपटाने के लिए बिल्लू एक्सप्रेस पर सफ़र करना पसंद करते थे। ये असिस्टेंट स्टेशन मास्टर साहब प्लेटफार्म पर नमाज अदा कर रहे हैं और इस स्टेशन से सुपर एक्सप्रेस, शाहीन एक्सप्रेस और चनाब एक्सप्रेस ट्रेनें भी गुजरती रहीं। ये रेलवे स्टेशन क़याम पाकिस्तान के वक्त इंतकाल आबादी का गवाह है। ऐसी इमारतों को आइंदा नस्लों के लिए महफूज कर लेना चाहिए।